परवर्ती प्रश्न को जीवा जे केते लोकंकर कोविड रु मुक्त होगा परे मध्य टिके टिके काश रहउची ठंडा रहउची एथिपई कौन करिवा। अनेक रोगी एमती आसथांती जो नाक बंद हवा काश हवा टिके मुंड बिंधा हवा धईसई हवा छाती बथा हवा ताहा कोविड परे मध्य लगी रहे ताहा एथिपई हुए जे एही भूताणु आमर श्वासनली को आक्रांत करिथाए नाक गला और फुसफुस को आक्रांत करिथाए एमानंकु किछि मात्रा रे एंटीहिस्टामिनिक दरकार हुए निश्वास प्रश्वास व्यायाम जोटा आम आलोचना कले तार दरकार होता है और बेले बेले इनहेलर मध्य आवश्यकता होता है तेणु से माने डाक्तर को जोगाजोग करेंगे निजर पल्मोनारी फंक्शन टेस्ट छाती एक्सरे दरकार पड़े करे नेबे और ता अनुजाई तांको औषध दिज्व और जोग प्राणायाम बताजिव जहाद्वारा कि से लाभान्वित हेबे। तमाने मोटामोटी भाव इतर मुक्त हो सारापर जदि एमती किसी लक्षण आम देखा से भय कर किसी ना यहाँ जमी आम अन्य दिन साधारण अवस्था ये लक्षण प्रकाश पाइले आम आमर हेल्थ केयर फैसिलिटी बा चिकित्सालय सहित जोगाजोग करके साधारण चिकित्सा नौ से बाबद चिकित्सा नवा सतर्क रहा।